बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान साकिब अली और आप देख रहे हैं प्यारा पाकिस्तान। दोस्तों, आज का व्लॉग करते हैं शुरू। ये मेरा मोबाइल है हवावे का, इसका जैक टूट चुका है, मोबाइल गिरा है। तो मेरे से पहले भी मोबाइल बहुत ज़्यादा टूटता है, ये आप देख सकते हैं। बैग भी टूटी हुई होगी, बहुत ज़्यादा गिरता रहता है। ये LCD भी पाकिस्तान में मैं था तो मैंने खुद 3 बार चेंज की है। उधर अपनी मोबाइल की रिपेयरिंग की शॉप थी, और इधर दुबई में आकर भी 1 बार चेंज की है। तो अभी मोबाइल ख़राब हो गया था। तो मेरा इधर एक फ्रेंड है मोबाइल वाले, खैबर मोबाइल हुरुल अंज में, भाई अब्दुल्ला। तो उनको मैंने कॉल की, पहले मैंने कहा भाई अपना मोबाइल ख़राब हो गया। उन्होंने कहा कोई मसला नहीं, आप शॉप पे आ जाएं और इधर आके ठीक कर लें, क्योंकि उनको पता है मैं मोबाइल रिपेयरिंग का काम कर लेता हूँ। तो उन्होंने मुझे कहा कि आप खुद आके यहाँ पे ठीक कर लें। तो अभी मोबाइल ठीक करते हैं, फिर आपको उनकी शॉप का विज़िट करवाते हैं। तो हमारे साथ रहिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।
इनकी शॉप का थोड़ा विज़िट करवाते हैं, इनके पास कौन कौन से फ़ोन पड़े हैं वो आपको दिखाते हैं। तो ये आके भाई अब्दुल्ला का आपको नंबर ले देते हैं। आपको दुबई में आपने फ़ोन लेने हैं तो अच्छे डिस्काउंट पे आपको ये भाई अब्दुल्ला फ़ोन देंगे। मैं आपको भाई अब्दुल्ला का नंबर भी दे दूँगा। तो अब चलते हैं अगली वीडियो की तरफ। मोबाइल रिपेयरिंग कर चुके हैं। ये भाई अब्दुल्ला की शॉप है, मेरे फ्रेंड हैं यहाँ दुबई में। तो अभी आपने मोबाइल की वीडियो तो देखी होगी। आपको जो मोबाइल चाहिए आप भाई अब्दुल्ला का मोबाइल नंबर स्क्रीन पे देख सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर है, मैं अपना नंबर भी दे दूँगा स्क्रीन पे। तो आप मोबाइल रिपेयरिंग करवाना चाहते हैं तो उधर रिपेयरिंग भी करवा सकते हैं मेरे नंबर से रब्ता करके व्हाट्सएप पे। और भाई अब्दुल्ला का नंबर भी मैं आपको दे दूँगा। भाई अब्दुल्ला आपने हमारे व्यूज़र को डिस्काउंट देना है, जो भी आपसे रब्ता करे, न्यू मोबाइल लेना चाहे जो सेकंड हैंड लेना चाहे, बिल्कुल डिस्काउंट होगा। तो भाई डिस्काउंट होगा, फुल डिस्काउंट होगा। बहुत शुक्रिया। रिपेयरिंग काम भी वैसे भी आप खुद करते हैं वो तो अच्छा बेहतर होगा। बहुत ज़्यादा रिपेयरिंग का काम भाई अब्दुल्ला के पास मैं करता हूँ। अभी इस वक्त इनका जो अपना रिपेयरिंग वाला है वो छुट्टी पे गया था पाकिस्तान, तो वापस नहीं आ सका क्योंकि लॉकडाउन का प्रॉब्लम बन गया। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो हमारी वीडियो को लाइक करेंगे, तो हमें उससे समय लगी तो इंशाल्लाह अगली वीडियो में हम भाई अब्दुल्ला का पूरा इंटरव्यू लेंगे कि ये कब आए हैं दुबई, कितना काम किया है, कितना खर्चा हुआ है शॉप पर, और सारा आपको इंटरव्यू देंगे। लेकिन इस वीडियो पे लाइक आएंगे तो शेयर करो। अगर इस वीडियो पे लाइक आएंगे तो हम इंशाल्लाह अगली वीडियो आपके लिए लेके आएंगे इंशाल्लाह। तो अल्लाह हाफिज़। आज के लिए यही वीडियो थी, इंशाल्लाह मिलेंगे अगली वीडियो में।